भारतीय रेल एशिया का सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है जो कि 24 मिलियन पैसेंजर को प्रतिदिन सोर्स से डेस्टिनेशन तक ले जाती है। लेकिन क्या आपको पता है सबसे अधिक दूरी तय करने वाली ट्रेन कौन सी है? नॉलेज की बात बताएंगे, इसलिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक चलने वाली विवेक एक्सप्रेस जो डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी के बीच 4247 किलोमीटर का सफर 4 दिन 10 घंटे 50 मिनट में तय करती है, जो कि 56 स्टेशन पर रुकते हुए भारत के 9 राज्यों से होकर गुजरती है।